हेलो गाइस, वी आर बैक अगेन विद अ न्यू वीडियो। हेलो एवरीवन। तो कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके बताएं कैसे हैं आप लोग। आज हम क्या देखने वाले जरा बताएंगे आप? राष्ट्रीय राइफल्स ट्रिब्यूट पार्ट 2। पार्ट 1 हमने वैसे देखा नहीं है, पार्ट 1 ही है ये वैसे। पार्ट 1 ये रिलीज की रिक्वेस्ट आ रही थी, मैंने कहा चलो पार्ट 1 बाद में देख लेंगे। और वीडियो पार्ट 1 देखना चाहिए था पहले। नहीं, लिंक नहीं होता ना, ये तो ऐसी वो ट्रिब्यूट है ना। अच्छा, सही। ट्रिब्यूट का क्या लिंक होता है? चले वीडियो देखते हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वीडियो उधर भी देख लेना, उनको भी सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, हमें भी कर दो, इसके मुंह पे मुक्के मारो, सब्सक्राइब हो जाएगा। सब्सक्राइब का बटन लाल होगा, उसको दबा दबा के खत्म कर दो, फिर बिल्कुल नहीं होगा। चले वीडियो देखते हैं, वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वी गो। Tens of thousands on my right, thousands by my side. War between good and evil, watching our fists collide. Battle for our freedom now, to the streets we ride. Flags waving all around, pages full of pride. This is where we make a stand, no more give or take. March around the Capitol, storm the city gates. Putting pressure on their necks until the truth breaks. All walls of corruption, take out all the snakes. Star Spangled Banner, got it playing loud and proud. People from all walks of life filling up the crowd. Defend the Constitution, many warriors have vowed. Casting down any among us who have bucked and cowed. Enough with tyranny, we come to take our country back. For all citizens, white, red, brown or black. Return her to a form of glory, fix that bloody crack on the crown. Fetch it down, it's going down. ये कश्मीर में थे। उनका बेटा फौज में हो। My mama told me, yeah, she warned me that this day would come. I'm like my father, go to combat with the blazing guns. I survived that, then I came back to the place I'm from, to face off all these haters and the battle in the place I love. You can't break me down, I'm indivisible. You still see my raps if I was invisible, but I'm standing tall and I spit the truth, so you all appalled, cause you know it's true. They call it freedom cause the fallen troops pay for this. I love this country, doesn't matter how much hate I get. I take my colors in the battle, ain't no wavering, cause this is for my warriors who marching to the cadences. This is for the sisters working hard on the ship. This is for the brothers getting y'all doctorate. Father, yeah, taking y'all on the ship. Baby, tell me why it's hard for the patriot. आर्मी लाइफ ऑफ लाइफ। इंडिया में कितने कलर है? ग्रीन, वाइट एंड रेड। ओके, 3 कलर है। वाह यार, तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अच्छी थी, लेकिन सैड मूवमेंट थे, और वो मतलब के आर्मी की डेथ हो रही थी, और मतलब कि उनके पेरेंट्स बहुत, हाँ, क्योंकि सैड मूवमेंट होता है, उनको ही पता क्या फील हाँ, होता है। क्योंकि जब मतलब कि जाते होंगे बॉर्डर पे, तो उनको पता भी नहीं होता होगा कि अब आएंगे वापस के नहीं घर, क्योंकि जब घर आते 1 साल, मतलब 1 साल में लोगों ने कमेंट करके बताया 90 दिन की छुट्टी होती है, मतलब ऑलमोस्ट 3 मंथ की 3 मंथ की छुट्टी होती है। मतलब कि जब वो वापस आते होंगे 3 मंथ के लिए, तो खुशी कितनी होती होगी। और जब फिर वापस जाना होता था, फिर वो मतलब सोचते हो अब वापस आएगा कि नहीं। बहुत ही मतलब टफ होता है, फैमिली के लिए बहुत टफ होती है लाइफ। और मज़ा आ गया मतलब कि ये मूवमेंट देख के, और मतलब प्राउड फील होता है। आर्मी किसी की भी हो, प्राउड फील होता है कि मतलब अपने देश के लिए लड़ के कुर्बान हो गई। क्या बात है, आपको शौक है जाने? नहीं मुझे शौक है, लेकिन ये जो मतलब कि ट्रेनिंग होती है ना, हाँ, बहुत ही टफ होती है यार, बहुत ही ज़्यादा टफ होती है। मतलब कि
आप लोग भी पता है आपको कितनी टफ होती है, क्योंकि ना बहुत सारे बंदे जाते हैं, मतलब कुछ कि हजारों select, जाते हैं, हाँ। कुछ सिलेक्ट होते हैं Yes. और कुछ रिजेक्ट भी हो जाते हैं, और फिर वापस वो मतलब कि किसी किसी की डेडिकेशन इतनी होती है वापस फिर जाते हैं कि हाँ। वो मतलब कि दोबारा अप्लाई करते हैं, लेकिन होते ही नहीं होते हैं, होते फिर नहीं। आखिरी बार हो ही जाते हैं। हाँ, ऐसा भी होता है। मुश्किल से। तो आप भी कमेंट करके बताएं कि आपको जाने का शौक है कि नहीं। और तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।